नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग विभाग को नहीं आसिला बहुत बड़ खबर किछि घंटा भितर 7 जिले में कालबैशाखी वर्षा संभावना सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग किछि घंटा भितर तथा केन्दुझर झारसुगुड़ा संबलपुर सुंदरगढ़ नुआपड़ा को सतर्क कराइला पाणीपाग विभाग बरगड़ देवगढ़ नवरंगपुर को मध्य कालबैशाखीर सतर्कता राति लगी सामान्य आश्वस्ति कालबैशाखी प्रभाव में केतक स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह हालुका वर्षा प्रभाव में ह्रास पाई तापमात्रा 3 दिन जाए गरम रु त्राही मिल आगामी 24 तारिख घंटे 7 जिले में हालुका और मध्यम धरणर वर्षा संभावना रही बिजुली घड़घड़ी सह घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर पवन नहीं 7 जिले को येलो वार्निंग एवं जारी कर भुवनेश्वर पाणीपाग विभाग आसंता काली 21 जिले में हालुका एवं मध्यम धरणर वर्षार संभावना रही बिजुली घड़घड़ी सह घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन 21 जिला को येलो वार्निंग जारी कराई 6 और 7 तारिख में पाग सुखिला रहिबो 8 तारिख उत्तर ओडिशा रे गोटी एवं 2टी स्थान में हालुका वर्षार संभावना अच्छी जदि वीडियो भल लगी निश्चित लाइक करेंगे कमेंट करेंगे शेयर करेंगे रोचे जय जगन्नाथ।